नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को शर्मा बाई जी यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में बार बार छींके आना, बार बार सर्दी जुकाम हो जाना, खांसी आते रहना, स्वर भंग हो जाना यानी आवाज़ का बैठ जाना, जल्दी जल्दी जिनको सर्दी लग जाती है, ज़रा सा मौसम बदल जाने से सेहत खराब होने लगती है और जुखाम कब आया और कब चला गया ये पता नहीं लगता है। तरह तरह की दवाएं खाने के बावजूद भी अगर आपका जुखाम नहीं ठीक हो रहा है, तुरंत छींके आने लगती हैं, तुरंत खांसी आने लगता है, नाक बहने लगती है या मौसम के बदलाव से आपको बहुत जल्दी सर्दी लगने लगती है, या अगर आपको किसी भी तरह की एलर्जी की खांसी आती है, एलर्जी की छींके आती हैं, या नाक में मांस बढ़ गया है जिसे साइनोसाइटिस कहा जाता है, किसी भी प्रकार का मौसमी कफ ज्वर अगर है, जो सर्दी जुखाम बुखार रहता है, गले में खराश रहती है, इसका अगर सही से इलाज ना किया जाए तो धीरे धीरे यही रोग अस्थमा, सांस का रोग बन जाता है, या कुछ लोगों को धीरे धीरे यही रोग ब्रोंकाइटिस फिर आगे चल करके टीबी का रूप धारण कर लेता है। इसलिए इस सर्दी जुखाम को ठीक करने के लिए, नाक में इन्फेक्शन, एलर्जिक ज्वर, इन सब चीज़ों को ठीक करने के लिए कुछ ऐसी घरेलू औषधियाँ लेकर के आए हैं जिन औषधियों से आप अपने घर पर इन बीमारियों को ठीक कर सकते हैं, और इसको ठीक करने के लिए आपको ज़्यादा पैसा बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए वीडियो को ज़्यादा बड़ा ना करते हुए फार्मूले की तरफ चलते हैं। आपको सौंठ 25 ग्राम लेना है और हरा हर्ण का छिलका 25 ग्राम लेना है, पिपली 25 ग्राम लेना है, तुलसी की पत्ती, जंगली की तुलसी जो श्यामा तुलसी होती है उसकी पत्ती 25 ग्राम लेना है। इन सभी चीज़ों को मिला करके एक साथ इकट्ठा कर लीजिए, फिर छाया में सुखा लीजिए, उसके बाद पीस करके पाउडर बना करके रख लीजिए। फिर एक एक चम्मच सुबह शाम आपको गुनगुने पानी के साथ